मेरे पीछे गुंडे लग गए। अच्छा हाँ भैया। तुझे क्या पता झुमकी, ये गुंडे मैंने ही भेजे हैं। आज तेरा किस्सा खत्म। झुमकी तू भाग वहाँ से। अब तक तो झुमकी का किस्सा खत्म हो गया होगा। भैया झुमकी तू यहाँ गुंडों से कैसे बची? भैया वो कहाँ गई है झुमकी? जाएगी कहाँ, यहीं कहीं होगी। तू इधर देख, मैं इधर देखता हूँ। मोटू, ये गुंडे तो मुझे जान से मार देगा। अब तू ही कुछ कर। अरे झुमकी, तुझे तो पता है खाली पेट में दिमाग की बत्ती नहीं जलती। आइडिया। समोसे, खुशबू। मोटू के पेट में भूख भरी है, टायर के जैसे। लगता है मुझे ढूंढ रहे हो। ये तो खुद आ गई अपनी मौत को दावत देने। मैं मौत को दावत देने नहीं, तुम्हारी बैंड बजाने आई हूँ। या मोटू, हमने तो सबका बैंड बजा दिया। झुमकी ऐसे अकेले कहीं नहीं जाते।